एमआरआई स्कैन का नाम सुनते ही सबसे पहले क्या याद आता है? वही तेज और डरावनी आवाज। लेकिन कल्याण डायग्नोस्टिक्स लुधियाना में अब एमआरआई का एक्सपीरियंस बदल चुका है। हमारी एडवांस साइलेंट एमआरआई 1.5T टेक्नोलॉजी स्कैन को बनाती है ज्यादा शांत, कंफर्टेबल और स्ट्रेस फ्री। कम आवाज होने की वजह से पेशेंट ज्यादा रिलैक्स रहता है, जिससे स्कैन्स भी आते हैं ज्यादा क्लियर और एक्यूरेट। फास्टर स्कैनिंग, एडवांस ब्रेन इमेजिंग और नर्व्स, स्पाइन व ट्यूमर्स जैसी कंडीशंस के लिए बेहतर रिजल्ट्स। अब टेक्नोलॉजी के साथ कंफर्ट भी, क्योंकि अच्छी हेल्थ केयर सिर्फ रिपोर्ट्स नहीं, एक बेहतर एक्सपीरियंस भी देती है।